कस्टमर का एक ही कहना था कि जितना घर में बीवी किचकिच नहीं करती उससे ज्यादा ये पंखा चेंचे करने लगता है। तो जल्दी से हम भी इसे खोलते हैं, नट उट को खोल के हटा देते हैं और इसका जब चेक करते हैं तो दोनों बुश जो है पूरी तरह से खराब हो चुका था। तो हम भी कुछ नहीं करते हैं, जल्दी से पूरे पंखा को ही खोल लेते हैं। खोलने के बाद बुश चेंज करते हैं। बुश चेंज करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे हम सेट कर रहे हैं इसे, और सेट करने का प्रोसेस कुछ इस तरह से है। कनेक्शन वनेक्शन सब कंप्लीट कर दिए हैं हम। तो इसके बुश को चेंज करके किचकिच बंद कर दिए हैं। आप बताइए आपकी अपनी पत्नी को यदि रुपया देते हैं तो किचकिच बंद करती है या फिर नहीं। अब दिखाते हैं आपको ये चला करके पंखा कितना बेहतरीन हवा दे रहा है। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बहुत ही जल्दी मिल जाए। धन्यवाद।